हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल ओशन। आज फ्रेंड हम जेब्रोनिक का नया होम थिएटर जो आपका वायरलेस पोर्टेबल होम थिएटर है उसी के ऊपर डिस्कशन करेंगे। इसी के अंदर आपका इनबिल्ट बैटरी मिल जाता है जो आपका कहीं भी मूविंग करके ले जा सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका एलईडी लाइट सिस्टम मिल जाता है जो आपका बहुत ही बेटर लुकिंग आपको प्रोवाइड करता है। तो फ्रेंड आप हमारे चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए और इसी नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। और फ्रेंड आपका बहुत ही बजटली भी आ जाता है जो आपका आगे चलकर डिस्कशन करेंगे। तो फ्रेंड वीडियो स्किप मत करके लास्ट तक देखिए। तो फ्रेंड फाइनल मेरा होम थिएटर अनबॉक्सिंग हो चुका है। इसी के अंदर आपका एलईडी लाइट सिस्टम मिल जाता है जो आपका बहुत ही बिगर एलईडी लाइट सिस्टम इसी के अंदर लगा हुआ है। और इसी के साइड में आपका ग्रिप मिल जाता है जो आपका नीचे लेटा कर भी आपका गाना प्ले कर सकते हैं और आपका स्टैंड मोड में भी इसी को यूज कर सकते हैं। और फ्रेंड इसका जो बॉडी मिल जाता है वो आपका बहुत ही हार्ड प्लास्टिक वाला बॉडी है जो आपका हार्ड फाइबर वाला बॉडी इसी के अंदर मिल जाता है। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका क्या क्या एसेसरीज मिल जाता है उसी के ऊपर चलिए देख लेते हैं। उसके बाद इसी के फीचर्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे, क्या क्या नए फीचर्स और साउंड टेस्ट भी इसी के अंदर करेंगे। तो फ्रेंड सबसे पहले इसी के अंदर आपका पावर कॉर्ड मिल जाता है जो आपका 2 पिन वाला पावर कॉर्ड है जो आपका चार्जिंग करने के लिए यूज कर सकते हैं। उसके बाद इसी के अंदर आपका 3.5 mm का जैक मिल जाता है जो आपका होम थिएटर से मोबाइल कनेक्शन करना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। उसी के बाद इसी के अंदर आपका जेब्रोनिक वाइब का एक आपका बारकोड मिल जाता है जिसी के अंदर कैसे यूज करेंगे और मैनुअल इसी के अंदर आपका स्कैन करेंगे तो आपका पता चलेगा। उसी के बाद इसी के अंदर आपका रिमोट मिल जाता है जो आपका रिमोट ऑपरेटिंग सिस्टम भी इसी के अंदर मिल जाता है। सबसे पहले इसी रिमोट में आपका म्यूट का बटन मिल जाता है जो आपका साउंड म्यूट कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपका मोड का बटन मिल जाता है जो आपका यूएसबी ऐप भी चेंज कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपका रिकॉर्डिंग का बटन मिल जाता है जो आपका रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और आपका रिकॉर्डिंग प्ले करने के लिए साइड में बटन मिल जाता है। और उसी के नीचे आपका वॉल्यूम अप डाउन का बटन मिल जाता है जो आपका वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं। और इसी के ऊपर में आपका प्ले पॉज फॉरवर्ड का बटन मिल जाता है जो आपका प्ले पॉज फॉरवर्ड कर सकते हैं। और इसी के अंदर आपका रिपीट का भी बटन मिल जाता है जो आपका एक ही बार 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 रिपीट कर सकते हैं। और आपका इक्वलाइजर चेंज भी इसी के अंदर मिल जाता है। और इसी के नीचे आपका नंबर कीपैड मिल जाता है जो आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता, सिर्फ आपका पेन ड्राइव लगाने के टाइम यूज कर सकते हैं। और फ्रेंड यहाँ का बहुत ही छोटा रिमोट है जो आपका क्यूट सा रिमोट इसी के अंदर मिल जाता है। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका डिस्प्ले के बॉटम में आपका बहुत सारा फैसिलिटी मिल जाता है जो आपका डायरेक्ट आपका वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं। इसी के अंदर जो आपका रेगुलेटर मिल जाता है जो आपका वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं। और उसी साइड में आपका माइक का वॉल्यूम भी आपका रेगुलेटर मिल जाता है जो आपका माइक वॉल्यूम भी आपका रेगुलेटर अप डाउन कर सकते हैं। और इसी के अंदर आपका मोड का बटन मिल जाता है जिसके अंदर आपका ब्लूटूथ ऑक्स भी डायरेक्ट आपका चेंज कर सकते हैं जो आपका मोड का बटन प्रेस करेंगे। और इसके नीचे आपका टर्निंग का बटन मिल जाता है जो आपका टर्निंग के बटन के थ्रू से आपका ट्रेवल और बास आपका एडजस्टमेंट कर सकते हैं जो आपका वॉल्यूम को रेगुलेट करेंगे तो आपका वॉल्यूम ट्रेवल एडजस्ट कर सकते हैं। और इसके नीचे आपका इको का भी बटन मिल जाता है जो आपका इको भी आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं, कमा सकते हैं। और इसी साइड आपका प्ले पॉज फॉरवर्ड का बटन मिल जाता है जो आपका पेन ड्राइव लगाए हैं, गाना प्ले कर रहे हैं तो इसी बटन को यूज कर सकते हैं। और इसी ऊपर में आपका लाइट का ऑफ ऑन का बटन मिल जाता है जो आपका फ्रंट का जो लाइट है वो आपका ऑफ ऑन कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका माइक मिल जाता है जो आपका दो ठो माइक मिल जाता है जो आपका गिटार लगा सकते हैं, नहीं तो आपका माइक भी इसी के अंदर लगा सकते हैं। और इसी के बीच में आपका ऑक्स इनपुट मिल जाता है जो आपका टीवी में लगाने के लिए यूज कर सकते हैं। और आपका मोबाइल में डायरेक्ट आपका 3.5 mm जैक लगा सकते हैं। और इसी के बीच में आपका माइक्रो एसडी और आपका पेन ड्राइव लगाने के लिए इनपुट मिल जाता है जो आपका डायरेक्ट पेन ड्राइव लगा सकते हैं इसी के अंदर। और उसी के साइड में आपका पावर ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है जो आपका पावर भी इसी के अंदर आपका सेपरेट बटन मिल जाता है जो आपका पावर ऑन ऑफ करेंगे उसी के बाद ही आपका सारे ऑपरेटिंग यूज कर सकते हैं। और इसी के अंदर आपका मोबाइल स्टैंड का भी बटन मिल जाता है जो आपका मोबाइल स्टैंड करके आपका गाना प्ले कर सकते हैं। और फ्रेंड इसके जो रेगुलेटर है ये आपका मैक्सिमम 32 तक आपका वॉल्यूम आपका बढ़ा सकते हैं, कमा सकते हैं। और फ्रेंड इसी होम थिएटर के अंदर आपका डायरेक्ट आपका इनबिल्ट बैटरी मिल जाता है। और फ्रेंड आपका बहुत ही छोटा साइज है जो आपका कम्पैक्ट साइज है जो आपका कहीं भी इजीली मूविंग करके ले जा सकते हैं। उसी के साथ इसी के अंदर आपका इनबिल्ट बैटरी मिल जाता है जो आपका बाहर ले जाकर भी आपका गाना प्ले कर सकते हैं, कुछ आपका तार लगाने की ज़रूरत नहीं है। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका साइड में आपका पोर्टेबल स्टैंड मिल जाता है जो आपका नीचे डाउन करके भी इसी को गाना प्ले कर सकते हैं। और आपका स्टैंडिंग मोड में भी आपका गाना प्ले कर सकते हैं जो आपका एडजस्टेबल ऑप्शन इसी के अंदर मिल जाता है। और फ्रेंड आपका पोर्टेबल वाला स्पीकर है जो आपका कहीं भी इजीली मूविंग करके ले जा सकते हैं। और इसी के पीछे आपका 2 पिन वाला पावर कोड मिल जाता है जो आपका 2 पिन वाला पावर कोड है वो इसी के थ्रू से लगेगा, उसी के बाद आपका चार्जिंग कर सकते हैं इसी को। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका एक ठो माइक आपको फ्री मिल जाता है जो आपका वायरलेस वाला माइक है जो आपका माइक्रोफोन भी इसी के अंदर आपका डायरेक्ट गाना गा के प्ले कर सकते हैं। जो आपका बैटरी इसी के अंदर लगेगा, इसी के अंदर आपका बैटरी लगा के आपका इनपुट कर सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका 60 वाट आरएमएस का स्पीकर लगा हुआ है जो आपका 30 वाट का दो ठो स्पीकर इसी के अंदर मिल जाता है
जो आपका बहुत ही बेटर बास इफेक्ट आपको प्रोवाइड करेगा, उसी के साथ बेटर साउंड इफेक्ट आपको प्रोवाइड करेगा। और इसी के अंदर आपका एलईडी लाइट सिस्टम भी मिल जाता है, जो आपका नाइट के टाइम आपका बहुत ही बेटर लुकिंग आपको प्रोवाइड करेगा। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका सारे से सारे फैसिलिटी मिल जाता है, जो आपका कम्पैक्ट साइज़ में इनबिल्ट बैटरी के साथ एक्स्ट्रा माइक्रोफोन भी आपको फ्री मिल जाता है, जो आपको वायरलेस माइक्रोफोन है। तो फ्रेंड चलिए इसी का साउंड टेस्ट करते हैं, कुछ गाना प्ले करके इसी का साउंड टेस्ट करते हैं, कितना बेटर साउंड इसी के अंदर मिल जाता है वो भी देख लेंगे। और फ्रेंड इसी के ऊपर में जो आपका मोड का बटन मिल जाता है, उसी के अंदर आपका प्रेस करेंगे तो आपका ब्लूटूथ ऑक्स कॉर्ड इसी के अंदर आपका चेंज कर सकते हैं। जो आपका मोड का बटन को जितनी बार प्रेस करेंगे तो आपका एफएम ऑक्स कॉर्ड ब्लूटूथ आपका एक्टिव होगा, जो भी आपका कनेक्शन करना चाहते हैं उसी मोड में आपका कनेक्शन कर सकते हैं। तो फ्रेंड आपको होम थिएटर का साउंड कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड ये आपका होम थिएटर परचेस करना चाहते हैं तो इसकी एमआरपी है 15,999। तो आप बाहर से परचेस करेंगे तो आपका 8,000 से 8,500 के अंदर आपको मिल जाएगा। जो आपका जेब्रोनिक का 60 वाट का कॉम्पैक्ट साइज वाला वायरलेस होम थिएटर है, जिसी के अंदर आपका इनबिल्ट बैटरी भी मिल जाता है। तो फ्रेंड इसी होम थिएटर के बारे में और कुछ जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करिए, मैं आपको फुल डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा। तो फ्रेंड इतना था वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। हमेशा ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल पे लाते रहते हैं। थैंक यू।